मेरा आपसे एक क्वेश्चन था कि अपन जैसे फार्म हाउस खोल रहे हैं, अपन को उसमें हाउस लेना तो फीमेल कैरेक्टर लें या मेल कैरेक्टर लें, कौन सा अच्छा रहेगा? जब भी आपको अपना फॉर्म शुरू करना है, स्टड फॉर्म बनाना है या आपको घोड़े पालने का शौक है, तो आप हमेशा घोड़ी से शुरुआत करें। मेयर लें अच्छी, और ऐसी मेयर लें कि जो राइड करवा सके, आप उसमें राइडिंग कर सकें, यानी वो सवारी वाली हो, चालबाज घोड़ी हो अच्छी। उससे फ़ायदा ये होगा कि आप राइडिंग करेंगे तो आपको मज़ा भी आएगा। वरना अगर आप बच्चा ले लेंगे तो आपको 1-2 साल उसकी खिदमत करना होगी, तो आपका एक दिल टूट जाता है कि उसमें आप बस लगे रहेंगे इंतज़ार में कि कब वो राइडिंग के लायक होगी, फिर मैं उसको सिखवाऊंगा, फिर जो है कि उसके बाद सवारी करूंगा। लेकिन सवार जो जो चालबाज घोड़ी होगी, उसमें आप राइडिंग भी कर सकते हैं और आगे आप अपने फॉर्म को भी बढ़ा सकते हैं। उसको अच्छे घोड़े से मेट करवा के आप जो है अपने फॉर्म की अच्छे से शुरुआत कर सकते हैं। इस तरह से आप आगे बढ़ सकते हैं। तो हमेशा बड़ा ही लेना चाहिए और वो भी घोड़ी से शुरुआत करना चाहिए अपने फॉर्म की। Like and subscribe this channel.